हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर वीवो मोबाइल में मूवी का आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड प्रॉब्लम आ रही है, तो कैसे इसे 100% ठीक कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए, अगर किसी वीडियो का आवाज़ नहीं आ रहा है तो प्ले स्टोर को ओपन करना है। सर्च बार में क्लिक करके लिखना है VLC। जैसे लिखेंगे VLC आ जाएगा। देखिए यहाँ पर मात्र 30 MB का है। और गाइस, इस ऐप से 100% हर वीडियो का आवाज़ आएगा। आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है, काफ़ी अच्छा ऐप है। देखिए, मैंने अभी अभी इंस्टॉल किया है। चलिए अब इसे ओपन करते हैं, स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप वेलकम टू VLC आप नेक्स्ट करना, फिर नेक्स्ट करना, और यहाँ पर आप आ जाएंगे, अलाउ कर देना है। यहाँ से इसे अलाउ एक्सेस टू मैनेज ऑल फाइल, इसे यहाँ से चालू कर देना है। फिर आपको बैक आना है और गाइस, अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है, फिर से डन करना है। और अब यहाँ पर आपको देखिए, डू यू वांट VLC टू ऐड डिवाइस SD कार्ड टू योर मीडिया लाइब्रेरी। अगर आप SD कार्ड को भी ऐड करना चाहते हैं, SD कार्ड के वीडियो लाना चाहते हैं, तो यहाँ पर एस कर देना। तो मैं यहाँ पर एस कर देता हूँ और यहाँ पर सभी वीडियो आ जाएंगे रिफ़्रेश होकर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ सेकेंड या फिर मिनट भी लग सकते हैं आपके फ़ोन में, तो थोड़ा वेट कर लेना। फिर गाइस, किसी वीडियो को आप प्ले कर सकते हैं। चलिए हम एक वीडियो को प्ले करके देखते हैं। मैं कुछ तो गाइस, यहाँ पर आपने देखा कि मैंने दो वीडियो को प्ले किया, दोनों की आवाज़ आ रही थी, वो भी हिंदी में। कोई भी वीडियो होगा गाइस, आप उसे हिंदी में यहाँ से देख सकते हैं, काफ़ी आसान है। और यहाँ पर जब आप वीडियो देख लें तो बाद में चाहें तो इस ऐप को अनइंस्टॉल या डिलीट भी कर सकते हैं। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको सही तरीके से सब कुछ समझ में आ गया होगा। और यहाँ से आप देखिए, ऑडियो भी चला सकते हैं, लाइब्रेरी भी, प्लेलिस्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों, हैव ए नाइस डे।